दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे-धीरे कम हो चुका है, तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना कि डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं, लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो वो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को करेंगे तेज। सबसे पहले देखिए दोस्तों, हम बताते हैं कि अगर आपका फ़ोन जब नया रहता है तो उस समय आवाज़ सही से आता है। जैसे जैसे आपका फ़ोन पुराना होता है तो आपके फ़ोन के यहाँ स्पीकर जो है ना, यहाँ पे डस्ट या कचरा घुस जाता है। तो आपको करना क्या होगा, अगर आपके फ़ोन के अंदर, आपके घर के अंदर एक सुई या अल्पिन होगा, ले लेना है, उससे यहाँ पे ये फ़ोन के स्पीकर को साफ कर देना है इस तरीके से। देखिए दोस्तों, इस तरीके से साफ कर दीजिएगा। इस तरीके से साफ कर दीजिएगा तो यहाँ से आपका फ़ोन का स्पीकर का जो भी गर्दा धूल घुसा होगा, मिट्टी धूल गर्दा, तो वो साफ हो जाएगा, आवाज़ आपका बढ़ जाएगा। अगर नहीं भी बढ़ रहा है तो यहाँ पे सेटिंग है, सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे एक सेटिंग है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ मीडिया वॉल्यूम होता है, ये वाला सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को ऑन कर देना है। ठीक है, यहाँ पे दूसरा सेटिंग है। उसके बाद यहाँ वॉल्यूम बटन है, इस पे क्लिक करना है। यहाँ चेक कर लेना आपके फ़ोन के अंदर ये मीडिया वॉल्यूम पे है कि रिंगटोन वॉल्यूम पे। अगर रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। यहाँ तीसरा सेटिंग है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग के अंदर आना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है एक्सेसिबिलिटी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा मोनो ऑडियो, ये आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। जैसे दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेंगे ना तो आपकी फ़ोन का स्पीकर है ना वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। तो दोस्तों, हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। अगर आपका फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।